बिहार इलेक्शन 2025 में सबसे बड़ा सीन तो सासाराम में देखने को मिला। रात 3 बजे लोगों ने एक सस्पिशियस ट्रक को रोक लिया। जब ट्रक खोला गया तो उसमें बैलेट बॉक्सेस मिले और लोगों ने वहीं पर प्रोटेस्ट स्टार्ट कर दिया और आगे की वीडियो आप देख सकते हैं। क्या हुआ सत्येंद्र जी आपके साथ? जब यहाँ पर ईवीएम पकड़ाया, मैं उसका विरोध किया है। उसके बाद ईवीएम यहाँ पूरे बक्सा निकला रोड पर और यहाँ पर उसके बाद हम पर लाठी चार्ज करवाया गया। पुलिस आप पे लाठी चार्ज की? हाँ जी, प्रशासन हम पर लाठी चार्ज की है।